अस्सलाम वालेकुम। मैं यहाँ पे आया हूँ डॉक्टर आमिर के पास और माशाल्लाह इनका सेटअप बहुत अच्छा है। जैसे कि मेरी वालदा को शटिका पेन था, अदर दैन उनको हमने बहुत सारी मेडिसन कैल्शियम की लेके ट्राई किया, लेकिन उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ा। और आज दूसरा दिन है इनसे सेशन ले रहे हैं, तो आज मेरी वालदा ख़ुद चल फिर भी रही हैं, काम भी वो कोशिश करती हैं करने का, लेकिन डॉक्टर साहब ने कहा काम नहीं करना तो रेस्ट कर रही हैं, लेकिन बेटर फील कर रही हैं। और दूसरा, मेरे भाई ने इधर मुझे रेफ़र किया था कि आप जाएं इनके पास, चेक करें, जो कि तकरीबन 10 से 15 साल से उसको पेन थी पीछे शोल्डर में। तो एक्सरसाइज की वजह से वो डेली बेसिस पे एक्सरसाइज करता था, लेकिन अब वो बहुत बेहतर फील कर रहा है, पहले से बहुत अच्छा है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि ये मेडिसन, ये चीज़ों से आप छुटकारा पाएँ, यहाँ पे आएँ और अपना बॉडी एडजस्टमेंट कराएं, जैसा कि आज मैंने भी अपने बॉडी एडजस्टमेंट पूरा करवाया है। तो अब मैं बहुत लाइट फील कर रहा हूँ और पहले से बहुत बेहतर हूँ। अस्सलाम वालेकुम। मैं यहाँ पे आया हूँ डॉक्टर आमिर के पास और माशाल्लाह इनका सेटअप बहुत अच्छा है। जैसे कि मेरी वालदा को शटिका पेन था, अदर दैन उनको हमने बहुत सारी मेडिसन कैल्शियम की लेके ट्राई किया, लेकिन उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ा। और आज दूसरा दिन है इनसे सेशन ले रहे हैं, तो आज मेरी वालदा ख़ुद चल